दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि अमेज़न फॉरेस्ट 2.1 मिलियन वर्ग मील में फैला हुआ दुनिया का सबसे बड़ा फॉरेस्ट है। ये जंगल 9 देशों से होकर गुजरता है। इन जंगलों का करीब 60% ब्राजील, 13% पेरू, 10% कोलंबिया और बाकी का हिस्सा इक्वाडोर, गुयाना, वेनेजुएला, बोलिविया, सूरीनाम और फ्रेंच गुयान से होकर गुजरता है। दुनिया का 20% ऑक्सीजन यहीं से आता है, इसलिए इसे पृथ्वी का फेफड़ा भी कहा जाता है। और आपको ऐसी चीजों के बारे में जानने में दिलचस्पी है तो हमसे जुड़े रहे।